अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रीबिल्डिंग माई ब्रांड डे 15। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ हमारी इयरिंग्स की लग्जरी कलेक्शन। ऑर्डर करने के लिए आप लोग हमें फेसबुक, व्हाट्सएप, टिकटॉक पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये आर्टिकल्स गिफ्टिंग के लिए बहुत अच्छे हैं, इसकी पैकेजिंग भी गिफ्टिंग के लिहाज से बहुत बेस्ट है। आप ये वीडियो लास्ट तक देखें कि आपको सारे आर्टिकल्स नज़र आ जाएँ और हमें कॉमेंट्स में ज़रूर बताएँ कि आपको हमारी कलेक्शन में से कौन सा आर्टिकल बहुत पसंद आया है। हमारे स्मॉल बिजनेस की रियल जर्नी देखने के लिए आप लोग हमें फॉलो करें।